हेलो एवरीवन। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। चलो देखते हैं इनमें है क्या। पहला पार्सल ये रहा। देखते हैं इसमें है क्या चीज़। ओह वाह, मेरा कवर। मैंने काफ़ी टाइम से अपना फ़ोन कवर चेंज नहीं किया था, तो ये रहा मेरा प्यारा सा कवर। और ये रहा मेरा दूसरा पार्सल जिसमें एक साड़ी है। मंगाई मैंने चेरी कलर था, बट ये आ गया वाइन कलर, बट ये भी बहुत प्यारा है। और ये रहा इसका फाइनल लुक। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय।